अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं नदीम ख़ान UNPCP ट्यूनिंग एंड रिपेयरिंग सेंटर लाहौर से। तो आज हमने जो गन खोली है वो ये वाली, सुबह हमने खोली थी ये वाली लेवाइथन PSR 2 है। और अभी जो हमने खोलनी है वो ये वाली। और ये कायदाबाद डिस्ट्रिक्ट खुशाब से ये गन आई है और ये ज़िया शाहिद भाई हैं जिन्होंने हमें ये भेजी है। तो इंशाल्लाह इसको खोलते हैं और खोल के आपको चेक करवाते हैं जी। ये मैं उतार चुका हूँ पहले, तो वीडियो बाद में बना रहा हूँ जी। दोस्तों, ये ज़िया शाहिद भाई वाली जो गन है इसकी पैकिंग खोली जा चुकी है। और एक सेकंड ज़रा, इसके अंदर फिर काफ़ी लंबी चौड़ी पैकिंग थी। और गन है जी लेवाइथन। इसके ऊपर तो SL900 जो है स्नूप पी की है लिखा हुआ है साइड लीवर, बल्कि गन इसके अंदर कोई और है। तो अभी मैं गन निकाल के आपको चेक करवाता हूँ जी। दोस्तों, ज़िया शाहिद भाई वाली गन जो है वो हमने निकाल ली है। ये रेगुलेटर प्रेशर इसका है गालबन 50 बार के ऊपर हवा है। अच्छा, हवा भी कम है, इसी वजह से ये कंडीशन है। तो अभी इसको हम रखते हैं जी यहाँ पे। और काफ़ी गंदा सा काम है, डस्ट वगैरह। तो इसको इंशाल्लाह ताला ये टेपें हमें हटानी पड़ेंगी, स्पेशली ये वाली, इधर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टेपों को हटाते हैं, इसको खोलते हैं, ट्यून करते हैं, आप लोगों को भी चेक करवाते हैं इंशाल्लाह। जी भाई, आपकी गन के साथ जो एसेसरीज़ आई हैं उसमें ये एक ओरिंग किट है जिसमें ये वॉल्व जो है वॉल्व का टेफलॉन का हिस्सा है और कुछ ओरिंग्स हैं जी। तो इनको भी रखते हैं, इनकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये इंशाल्लाह भी आपकी गन को खोलते हैं जी और इसका ऑपरेशन करते हैं इंशाल्लाह। ये काफ़ी ज़्यादा इसमें से मैंने ऑयल साफ़ किया है पहले। अब इस पार्ट को खोलने लगा हूँ, ये ऑयल का ढेर लगा हुआ है इसमें। इन पार्ट्स के अंदर बहुत ज़्यादा ऑयलिंग की ज़रूरत नहीं होती। ज़्यादा से ज़्यादा ऑयलिंग करनी है आपने तो आप इस जगह पे कर सकते हैं, या ट्रिगर वाले हिस्से पे माइनर से कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो स्प्रिंग एक दो होते हैं उन पे जंग ना लगे। बाकी कोई जगह ऐसी नहीं होती जिसमें आप इसमें ऑयलिंग करें। ऑयलिंग के लिए कोई जगह नहीं होती, इसमें बहुत ज़्यादा ऑयलिंग है। इस पार्ट को मैं इस बैरल को निकाल रहा हूँ, तो उसको निकालते हुए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल निकल रहा है, पहले भी निकला था काफ़ी। जी भाई, ये चेक कीजिएगा, अभी गेज को मैंने निकाला है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयलिंग है गेज वाली जगह पे भी। ये चेक करें, ऑयलिंग है। इतनी ज़्यादा ऑयलिंग की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ती। और ये ऑयल जो है ये भी आम ऑयल है। अगर यहाँ पे लगाते भी हैं इन जगहों पे लगाते हैं तो सिलिकॉन ऑयल लगाते हैं, तो ये सिलिकॉन ऑयल नहीं लग रहा, बहुत ज़्यादा ऑयल है। अभी दूसरी गेज भी खोलते हैं, इसमें भी उम्मीद है कि ऐसे ही ऑयल निकलेगा। इसको मैं ज़रा एक सेकंड ज़रा ठहरिएगा ज़रा। हाँ जी, ये खुल गया। हाँ जी, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ऑयलिंग है। बहरहाल इस जगहों पे बहुत ज़्यादा ऑयलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ रिंग के ऊपर लगानी होती है। तो ये सूरत हाल है। बाकी इंशाल्लाह ये सिलेंडर मैंने निकाल ली है, रेगुलेटर को निकालते हैं, वॉल को निकालते हैं और आपको चेक करवाते हैं इंशाल्लाह। जी भाई, गन आपकी खोली जा चुकी है, गेजेस निकाल ली हैं। ये इसका वॉल्व है, रेगुलेटर है, और ये जहाँ से हम इसको डी गैस करते हैं ये वाला हिस्सा है, और ये हमारा कोकिंग लीवर वाला हिस्सा है। ये पार्ट सारे हो चुके हैं ओपन। तो अभी आपको चेक करवाते हैं कि ये देखें, बहुत ज़्यादा ऑयलिंग की वजह से ये वॉल्व जो है यहाँ पे कितना ज़्यादा कचरा इकट्ठा हुआ है। अभी ट्राई करते हैं कि, क्योंकि हवा इसमें बड़ी थोड़ी थी, इसको साफ़ करके क्लीन करके तो दोबारा से इसको चेक करेंगे। उम्मीद है इंशाल्लाह यही वॉल्व ठीक काम करेगा। तो बाकी जो भी कंडीशन होगी वो मैं आपको अपडेट करूँगा इंशाल्लाह ताला। तो अभी इस वॉल्व वाले हिस्से को इसको क्लियर करते हैं जी। और मतलब कि इन पार्ट्स को इस टाइम में जो मैंने सामने रखे हुए हैं इनको क्लियर करके तो उसके बाद में फिर रेगुलेटर की तरफ आते हैं इंशाल्लाह। जी भाई, वॉल्व को मैंने क्लीन कर लिया है। ये माशाल्लाह
नीट एंड क्लीन हो चुका है। और अभी ये जो वॉल सीट है इसको भी क्लियर करते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी स्पॉट नज़र आ रहे हैं छोटे छोटे से। तो इन सारे को क्लियर करके असेंबल करके तो आपको चेक करवाते हैं इंशाल्लाह। जी भाई, ये हमारा हिस्सा जो है वॉल वाला असेंबल हो चुका है। तो अभी आपको चेक करवाते हैं कि ये जहाँ पे लगना है इसने रेगुलेटर ने, बहुत ज़्यादा इसमें कचरा है, ये चेक कीजिएगा। और ये ब्रास का कचरा है। ये कचरा मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा है। यहाँ पे इसको मैं ज़रा एडजस्ट कर लूँ। ये यहाँ पे जब इसको पेचकस को लगाया गया था स्क्रू ड्राइवर को, तो यहाँ से ये कचरा निकला है। और इस कचरे की वजह से भी जो परफॉर्मेंस ख़राब होती है। तो अभी इस एरिया को हम जी क्लीन करते हैं जी इंशाल्लाह। जी भाई, ये सारे पार्ट्स इसके अलहदा किए जा चुके हैं। ये अपना सिलेंडर है जी। सिलेंडर आपको चेक करवाते हैं। ये इसकी कंडीशन है। इस साइड से ये थोड़ा गंदा है, ये चेक कीजिएगा। इस साइड से थोड़ा गंदा है, क्योंकि मैंने लाइट मोबाइल के ऑन की हुई है, इस वजह से ज़्यादा पता नहीं चल रहा। अभी पता चलेगा, ये चेक कीजिएगा। ये सिलेंडर यहाँ से थोड़ा गंदा है जी, इस साइडों से फील हो रहा है। और इसको इंशाल्लाह क्लीन करते हैं। जबकि ये छोटे वाला जो है ये क्लीन है, ये साफ़ सुथरा है, इसमें गंदगी नहीं है। तो इंशाल्लाह दोनों को क्लियर करते हैं। और ये ओरिंग्स वगैरह इनके चेक करवाते हैं। ये बिल्कुल फ्लैट हैं, ये भी ओरिंग्स बिल्कुल फ्लैट हैं, ये भी फ्लैट हैं। तो इनको निकाल के इन सब ओरिंग्स को आपको मैं चेक करवाता हूँ इंशाल्लाह। जी भाई, ये ओरिंग सारे निकाल लिए गए हैं। और ये ओरिंग जो है ये हमने निकाला है इस वाले पार्ट से। ये वाला ये नो रिटर्न वॉल्व का होता है। जब हवा फिल करते हैं तो ये वाला ओरिंग जो है ये यूज़ होता है। तो इसकी हालत आप चेक कीजिएगा, ये सारा ख़राब है। और ये वाले ओरिंग्स जो हैं ये भी सारे चेक करें कि सारे अपनी शेप चेंज कर चुके हैं। ये भी चेक करें, ये भी चेंज कर चुके हैं। तकरीबन सारे ओरिंग्स जो है अपनी शेप जो है वो आउट कर चुके हैं। तो ये सारे ओरिंग्स इसके ख़राब हैं। तो इंशाल्लाह इन सब को चेंज करते हैं और सिलेंडरों को क्लीन करके तो इनको मैं ये सारा असेंबल करके तो आपको चेक करवाता हूँ इंशाल्लाह। जी भाई, हमारे सिलेंडर ओके हो चुके हैं जी। ये इनके सारे ओरिंग्स वगैरह तब्दील कर लिए गए हैं, ये ओके हैं। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम इनको असेंबल करते हैं। ये जो गेजें हैं तो इनकी ये वाली जो सीलें हैं इनको तब्दील करते हैं। ये चेक करें, थोड़ी सी इधर से ख़राब है, तो इन दोनों को तब्दील करते हैं इंशाल्लाह। और इनको भी असेंबल करते हैं सिलेंडर, और इनको असेंबल करके तो आपको चेक करवाते हैं जी। एंड के ऊपर हम रेगुलेटर को खोलेंगे इंशाल्लाह। जी भाई, रेगुलेटर मैंने खोल लिया है। और ये इसका है प्लंजर, और ये इसको चेक कीजिएगा। ये इसमें कचरा वगैरह है, ये चेक कीजिएगा, ये इसमें है कचरा। तो इंशाल्लाह भी इनको निकालते हैं जी, वॉशर्स को इनको क्लीन करते हैं और इसको असेंबल करके आपको चेक करवाते हैं इंशाल्लाह। जी भाई, ये बैली वाली वॉशर्स जो हैं ये क्लीन हो चुकी हैं। ये हमारे पार्ट्स जो हैं ये भी नीट एंड क्लीन हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक कीजिएगा, ये भी नीट एंड क्लीन है माशाल्लाह। और ये भी चेक कीजिएगा, बेहतरीन नीट एंड क्लीन है जी माशाल्लाह। अभी इनको असेंबल करते हैं इंशाल्लाह। जी ज़िया शाहिद भाई, हमारा रेगुलेटर जो है ये 100% ट्यून किया जा चुका है जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी इसको असेंबल करते हैं इंशाल्लाह, और उसके बाद में फिर बैरल पे काम करते हैं जी। बैरल भी मैंने निकाल ली है, इसको असेंबल करते हैं जी इंशाल्लाह। जी भाई, आपके बैरल पे मैं काम करने लगा हूँ। तो ये चेक कीजिएगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो बैरल है इस पे क्राउनिंग नहीं है, ये चेक कीजिएगा, क्राउनिंग भी नहीं है। और ये इधर आपका पीला कलर जो है वो कलर थोड़ा सा लगा हुआ है, इसको हटा लेते हैं। ये कंडीशन है जी आपकी इसकी। और
ट्रांसफ़र पोर्ट पे भी काम नहीं हुआ, तो अभी इंशाल्लाह ट्रांसफ़र पोर्ट पे भी काम करते हैं और इसकी क्राउनिंग भी करते हैं इंशाल्लाह। जी भाई, ट्रांसफ़र पोर्ट पे काम किया जा चुका है और ये इसकी है जी क्राउनिंग। ये चेक कीजिएगा, थोड़ा जूम कर लेते हैं। ये चेक कीजिएगा, माशाल्लाह क्राउनिंग भी हो चुकी है बेहतरीन, और इसके सारे ग्रूव जो हैं वो भी माशाल्लाह बिल्कुल नुमाया हैं जी। और जूम कर लेते हैं जी, चेक कीजिएगा जी। ज़िया शाहिद भाई, ये चेक कीजिएगा, ये JSB हैं। ये मैंने बैरल में से निकाले हैं बैरल पे काम करने के बाद। तो इनका चेक करें, हर तरफ से बेहतरीन किस्म की रगड़ खाई है ग्रूव्स ने, और हर तरफ बेहतरीन ग्रूव्स छपे हैं जिसके, चेक कीजिएगा बेहतरीन। और ये एक और पैलेट है, इसको भी चेक कीजिएगा, और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ग्रूव्स हैं जिसके। तो ये बेहतरीन काम करेंगे इंशाल्लाह। तो आपकी गन जो है इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी इंशाल्लाह ताला। जी ज़िया शाहिद भाई, आपकी लिवाइथन PSR2 ये रेडी हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसका क्रोनो टेस्ट लेते हैं, देखते हैं कैसा परफॉर्म करती है। इंशाल्लाह उम्मीद है अच्छा परफॉर्म करेगी। और इसको 800 और 90-93 के करीब मैंने इसको सेट किया है, क्योंकि ये FPS जो होते हैं चाइनीज़ गन के लिए, चाइनीज़ बैरल्स के लिए ये बड़े सूटेबल होते हैं। तो अभी इंशाल्लाह इसका क्रोनो टेस्ट लेते हैं, देखते हैं कैसा परफॉर्म करती है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि अच्छा परफॉर्म करेगी। मैं जी JSB 18/13 ग्रेन के ऊपर इसको टेस्ट करूँगा। तो पैलेट्स में ज़रा इधर से पकड़ लूँ। जी भाई, ये वाले ओरिजिनल JSB 18/13 ग्रेन है जी। इन पैलेट्स के ऊपर इसका क्रोनो टेस्ट लेते हैं जी इंशाल्लाह। तो क्रोनो को ऑन करते हैं जी, और एक शॉट खाली चला लेते हैं। इसका सिंगल शॉट नहीं है, थोड़ी सी पैलेट डालते हुए तंगी होगी क्योंकि स्कोप लगी जी। पहला शॉट चलाते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। 894.1 अभी जी ये दूसरा शॉट चलाते हैं जी। 894.0 माशाल्लाह। ये तीसरा शॉट चलाते हैं 894.0 जी, माशाल्लाह बेहतरीन है जी। अभी तक वेरिएशन 0 की है जी। हाँ जी, एक और शॉट चलाते हैं जी। 894.6 माशाल्लाह। इससे पहले मैं काफ़ी सारे शॉट चला के इसको चेक कर चुका हूँ, तो ये आपके लिए वीडियो बनाते वक्त ये चला रहे हैं जी। ये आखिरी शॉट एक और चलाते हैं, ये चेक करें जी। वेरिएशन कोई नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो वेरिएशन है अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने चाहे पैलेट्स आप इस पे चलाएं इंशाल्लाह ताला वेरिएशन नहीं आएगी। और उम्मीद है आप इस गन से इंशाल्लाह भरपूर इंजॉय करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।